अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप लोग? ठीक है। आप सोच रहे होंगे कि आज भाईजान किधर किचन में हमें ले आए हैं। तो मैंने सोचा आज जो है वो हम एक कुकिंग का व्लॉग बना लेते हैं। तो इससे भी काफ़ी लोगों की हेल्प हो जाएगी, जो लोग हमारी तरह जो यूके में स्टूडेंट्स आते हैं। तो मैं सोच रहा था कि वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो उनका जो बजट है वो खाने पे लग जाता है एवरी मंथ। तो क्योंकि ज़्यादातर जो है उनको कुकिंग नहीं आती और वो बाहर से खाना लेते हैं। और ऑफ कोर्स बाहर से जब आप खाना लेते हैं तो वो एक्सपेंसिव होता है। मैंने तो खैर कभी भी बाहर से खाना नहीं खाया। मैं पहले भी खुद ही खाना पकाता था। उसके बाद फैमिली आ गई, वो उनसे काफ़ी ज़्यादा हेल्प रही मेरी। वो खाना पका पकाया मिल जाता था, लेकिन अब फैमिली ज़रा हॉलीडे के लिए पाकिस्तान गए हैं। तो मैंने सोचा आज हम खुद एक कुकिंग का व्लॉग बनाते हैं, तो इससे हो सकता है कोई मोटिवेट होके बाहर से खाना छोड़ दे और घर का खाना बनाना शुरू कर दे। तो मैं जानता हूँ कि यूके में जो लोग सिंगल हैं, अगर वो बाहर से खाना खाएं तो उनका मंथ का 250 से 300 पाउंड लग जाता है। लेकिन अगर आप घर में खाना बनाते हैं तो मैं ये दावे से कह सकता हूँ कि आपका 120 पाउंड से ज़्यादा कभी भी नहीं जो है वो एक्सपेंसेस नहीं आएंगे। और ये 120 पाउंड में आप लग्जरियस खाना खा सकते हैं अपने घर में खुद कुक करके पूरा महीना। तो आज की जो रेसिपी है वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। इंतहाई सिंपल तरीके से हम बनाएंगे, तो नेचुरल चीज़ें हम डालेंगे इंशाल्लाह। और जो है वो ताकि कम से कम आप लोगों का खर्चा आए। तो देखते हैं, फिर मैं ये कुक करूँगा और ये मुझे उम्मीद है कि ये 3-4 दिन मेरे जो है वो इससे निकल जाएंगे। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हमने ये ले लिया तकरीबन 1 किलोग्राम ये लैम्ब है, ठीक है। उसके बाद ये हम 3 टमाटर लिए, 3 सब्ज़ मिर्च लिया, 1 प्याज लिया और ये थूम लिया थोड़ा सा, और ये थोड़ा सा जो है वो जिंजर है, ठीक है जी। उसके बाद हमने ये हमारा सॉल्ट है और ये मीट मसाला हमने लिया है। ये मीट मसाला हम यूज़ करेंगे और ये थोड़ी सी हल्दी इस्तेमाल करेंगे हम। और ये जनाब ये वेजिटेबल्स को मिक्स करने के लिए, ये अगर आप बर्मिंघम में रहते हैं तो आपको इजीली मिल जाएगा, या किसी भी देसी शॉप से इजीली मिल जाएगा। और अगर मैंने ये पाकिस्तान से मंगवाया था और बड़ा मज़ा आता है इसको क्रश करने का, बड़ा ज़बरदस्त हो जाता है। और उसके बाद ये हमारा प्रेशर कुकर बिल्कुल रेडी है। प्रेशर कुकर भी आपको किसी भी देसी शॉप से मिल जाएगा। अगर आप पाकिस्तान से कोई आने वाला है तो आप उसके हाथ भी मंगवा सकते हैं। मैंने ये पाकिस्तान से मंगवाया था। तो प्रेशर कुकर भी बहुत ज़रूरी है, होना चाहिए। इससे ये है कि टाइम सेव होता है और कुछ भी नहीं होता। जी जनाब, कैमरा हमारा सेट हो गया है, सब कुछ रेडी है। रॉ मटेरियल मैंने सारा इकट्ठा करके रख लिया है, आपका टाइम सेव करने के लिए भी और अपना भी। और वैसे तो 1 घंटा मुझे पहले किचन साफ करने में लगा है। वैसे नहीं था मैंने करना, ये वीडियो के बहाने चलो किचन भी साफ कर लिया मैंने। तो अभी लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हम इनको धो लेते हैं और उसके बाद इनको कट करते हैं। जी जनाब, ये हमारा सारा सामान तैयार हो गया। अब हम जी तो गाइस, हमने अपना ये थोड़ा सा सामान रेडी कर लिया ये वाला। अब हम प्रेशर कुकर में पानी डालते हैं और उसके अंदर फिर हम लैम्प डालेंगे। पानी इतना डालना है कि जो लैम्प है वो सारा उसके अंदर डूब जाए, ठीक है। तो अब हम जनाब जी लो गाइस, अब देख सकते हैं कि लैम्प जो सारा वो पानी के अंदर डूब चुका है। तो अब हम इसको इंशाल्लाह लगाते हैं। इसके अंदर हम 1 चम्मच नमक डाल लेते हैं और
उसके बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा जो है वो ब्लैक पेपर, काली मिर्च डाल लेते हैं। अब हम थोड़ी सी इसमें पीसी हुई काली मिर्च डाल देते हैं, ठीक है जी। ब्लैक पेपर पीसी हुई। गाइस, प्रेशर कुकर को आपने मेक श्योर करना है कि वो अच्छे तरीके से बंद हुआ है, क्योंकि ये कभी कभी बहुत बुरा डरा देते हैं। तो अब हम जनाब इसको ऑन कर देते हैं। तो एक दफ़ा दोबारा मेक श्योर कर लेंगे कि प्रेशर कुकर सही तरह से बंद है कि नहीं बंद। तो ये गाइस हमारी फर्स्ट स्टेज मुकम्मल हुई। हमने सब्ज़ी सारी काट ली है और हमने उसको लैम्प को वेट पे भी लगा दिया है। अब हम इसको तकरीबन 20 से 25 मिनट छोड़ेंगे, तो उसके बाद हम इंशाल्लाह अगला काम करते हैं। भाई सीटी ऊपर लगाना तो भूल ही गए, ये तो सबसे ज़रूरी चीज़ है। तो अब उतनी देर में हम इसको मिक्सचर करते हैं। सब्ज़ी जो हमने काटी है इसको हम वो अपनी मशीन के अंदर मिक्स करते हैं और उसके बाद इंशाल्लाह फिर देखते हैं क्या करना है इसका। ये तो हमारा काम हो गया। वाह क्या बात है। ये हो गया, हम इसको निकालते हैं। जी तो गाइस अब हमारा सब कुछ रेडी है। हमने मसाला भी अपना तैयार कर लिया, ये जो वेजिटेबल्स का था, और हमारा वेट भी अभी शुरू होने वाला है। तो इंशाल्लाह 20 मिनट हम वेट लगाएंगे और उसके बाद हम अगला काम करेंगे। रुकिए, एक बात याद आई भाई, सालन सिर्फ बनाना ही है, उसके साथ कोई रोटी भी खानी है। तो अभी तो भाई आटा भी गूंदना है, तो चलो वो भी कर लेते हैं। अब फिर क्या कर सकते हैं भाई। गाइस आटा गूंदने के लिए मैंने ये बाउल लिया, ये वाला। इसमें यह कि आसानी से ज़रा आटा गूंद जाएगा। जी गाइस आटा भी मैंने गूंद लिया है। उसकी वीडियो मैंने बनाई थी, लेकिन वो रिकॉर्डिंग का बटन ऑन नहीं था हुआ, जिसकी वजह से वो रिकॉर्ड नहीं हो सका। तो अभी वेट चल गया, वेट 10 मिनट हो गया तकरीबन। चलिए 15 मिनट 10-15 मिनट और हम देखेंगे, और उसके बाद हम अपना जो करी बना रहे हैं, हम जो सालन बना रहे हैं उसको मुकम्मल करेंगे, और उसके बाद हम रोटियां बनाएंगे और उसके बाद खाएंगे। जी गाइस 20 मिनट मैंने वेट लगाया है और मुझे लगता है कि अब हमारा जो लैम्ब है वो गल चुका होगा। तो गाइस आपने प्रेशर कुकर हमेशा तब खोलना है जब ये वाली पिन नीचे चली जाए। ये छोटी जो पिन होती है, जब ये नीचे चली जाएगी तब इसका मतलब है इट इज सेफ टू ओपन इट। अभी नहीं जा रही। अब नीचे चले गई है, देखें
अब हम इसको ओपन कर सकते हैं, ये सेफ है। वाह भाई वाह, क्या बात है जी, क्या बात है जी, क्या बात है। अब हम इसमें से पानी निकालेंगे और अपना बाकी का सामान उसके अंदर डालकर उसको तैयार करेंगे। ये जनाब हमने इसकी यखनी निकाल ली। जो लोग यखनी के शौकीन है उसको पी सकते हैं, और अगर आप लोग नहीं शौकीन तो उसको फेंक भी सकते हैं। ये हमारा वो रेडी हो रहा है। अब हम इसके अंदर अपने ये सारा सामान डाल देंगे। ठीक है जी, सारा सामान डाल दिया। गाइस मैंने हमेशा ये लकड़ी का इस्तेमाल किया, ये चम्मच हमेशा, तो इससे ये है कि जो आपका सालन होता है वो नीचे नहीं लगता। बड़ी प्यारी खुशबू भी से आनी शुरू हो गई है। अब हम इसके अंदर ये मीट मसाला डाल देते हैं। और थोड़ा सा नमक डाला है, और अब थोड़ी सी हल्दी और डाल देते हैं। हल्दी किधर गई है भाई? तो ये गाइस हमारा भी ये रेडी हो गया। अब मैं इसको सिर्फ छोड़ दूंगा पकने के लिए। तो देख सकते हैं आप, इसका कलर तो बड़ा प्यारा निकला है। अब हम सिर्फ इसको वेट करेंगे कि ये सारा कुछ तब रेडी हो जाएगा। उतनी देर में हम रोटियां बना देते हैं, और रोटी बनाते ही खाते ही साथ ही जॉब पे निकल जाएंगे। जी गाइस, सालन भी तैयार हो गया तकरीबन ऑलमोस्ट, और रोटी मैंने अभी तवे के ऊपर रखी है। तो माइंड ना करना भाई, ये पता नहीं कौन सा नक्शा बना है, लेकिन खैर रोटी तो है ना। ये देखिए, आप लोग ये बताइए कि ये आपको किसका नक्शा लगता है? मुझे तो हाथ का नक्शा लग रहा है। जी गाइस, मुझे लगता है ये वाली जो पिछली वाली से काफ़ी बेहतर है मेरे ख्याल से। जी गाइस, 2 रोटियां बना ली हैं हमने, सालन भी तैयार है ऑलमोस्ट, और अब खाने का वक्त है। और आपको मैं बताता हूँ कि मज़े का बने कि नहीं बना। आप भी देख के बताइएगा। ये देखिए जी, देखने में तो वैसे सालन मज़े का लग रहा है, मुझे उम्मीद है खाने में भी मज़े का होगा। रोटियों का थोड़ा सा माजरत, वो इतनी कोई अच्छी खूबसूरत नहीं लग रही, लेकिन गुजारा हो जाएगा मेरा। तो गाइज़, आप लोगों को मैं ये बताता चलूँ कि ये टोटल मेरा जो लैम्प था वो आया था 11 पाउंड्स का, और बाकी जो सब्ज़ी वगैरह लगी है साथ, वो समझ लें कि दो पाउंड की सब्ज़ी लगी है। 2-3 टमाटर थे, 2-3 मिर्चें थी, और साथ में वो आपके सामने था जो भी था। और अब इससे जो है वो मेरे कम से कम 2 दिन निकलेंगे। तो 13 पाउंड्स में 2 दिन और क्वालिटी खाना। तो अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप लोग जो है वो अब हम सारा महीना तो ये नहीं खा सकते, लेकिन फिर भी ये महीने में 3 से 4 दफ़ा तो इस तरह का खाना होता है ना। इसके अलावा आप सब्ज़ियाँ वगैरह भी खा सकते हैं, और जो आपका दिल करता है। लेकिन खुद अगर गारा आप बना के खाएँगे, क्वालिटी भी अच्छी होगी, और आपका जो है वो बजट भी बहुत मुनासिब लगेगा इन चीज़ों के ऊपर। तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये व्लॉग पसंद आया होगा आज का। तो प्लीज़ ये मेरे भाई जो यूके में आ रही हैं, कोई भी इंटरनेशनल स्टूडेंट है, उनको ये शेयर करें। और ये बस एक इनकरेजमेंट का व्लॉग था कि आप लोग इनकरेज हों कि घर में खुद खाना बनाएं और ख़ुद पकाएं और ख़ुद खाएं। नींद थोड़ी कम कर लें। मैंने जॉब पे जाना था, लेकिन मैं सुबह जल्दी उठ गया इसीलिए कि यार आज खाना बनाना है। तो लेकिन ये है कि अब मैं अगले 2 दिन ज़रा सुकून से गुजार लूँगा। तो उतनी देर के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अपने भाई को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।